जय श्री काल भैरव। मैं काल भैरव ध्यान संस्थान की तरफ से गुरु श्री तारामणि भाई जी आज इस ऑडियो में आपके समक्ष भगवान भैरव से संबंधित श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचराज का उच्चारण और उसकी विधि आपके समक्ष रखूंगा। कलयुग में भगवान भैरव किसी भी प्रकार की आपदा, किसी भी प्रकार के दुख कष्ट को क्षण में हरने वाले देवता माने गए हैं। ये जितने ही सौम्य, जितने ही हृदय से कोमल, उतने ही ज़्यादा भयंकर और किसी का भी विनाश करने में एक क्षण नहीं लगाते हैं। इसलिए इनकी उपासना और पूजा पद्धति बहुत गुप्त है और बिना किसी गुरु दीक्षा के, बिना किसी गुरु सानिध्य में इनकी उपासना नहीं करनी चाहिए। श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवच का पाठ यदि आप नित्य करते हैं, रात्रि के समय दीपक जला के, अपने गुरु मंत्र का जाप करके, गुरु से आज्ञा लेके, तो जीवन में आने वाले सभी कष्टों का निवारण स्वतः भगवान भैरव की कृपा दृष्टि से हो जाता है। अब मैं श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवच का शब्द रूपी व्याख्यान आपको बताता हूं, जिसमें संस्कृत में मैं पढ़ के बताऊंगा आपको, और इसको सरसों का दिया जला के भगवान भैरव के लिए कुछ भोग लगा के, सात्विक या तामसिक कैसा भी आप रख सकते हैं, जैसा आपके गुरुदेव ने बताया हो, और इसको शुरू कर सकते हैं। सर्वप्रथम विनियोग पढ़ेंगे। अब सीधे हाथ में जल लेके विनियोग करेंगे। थोड़ा सा जल लेंगे। अस्य श्री बटुक भैरव कवच राजस्य भैरव ऋषिर्नुष्टुप छंदः श्री बटुक भैरव देवता मम बटुक भैरव प्रसाद सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः। किसी भी मंत्र को जल्दबाजी में नहीं पढ़ेंगे, पूरा शुद्ध उच्चारण करेंगे। अपने गुरु से पूछ लेंगे कि इसका शुद्ध उच्चारण क्या है, उसके उपरांत ही कोई जाप करें या कोई श्लोक बोलें। अब कवच का पाठ करेंगे। ओम पातु शिरसि नित्यम पातु ह्रीं कंठ देशिके बटुकाय पातु नाभो चापदुद्धारणाय च कुरु द्वयम लिंग मूले त्वाधारे बटुकाय च सर्वदा पातु ह्रीं बीजं बाह्वोर्युगलमेव च षडंग सहितो देवो नित्यं रक्षतु भैरवः। ओम ह्रीं बटुकाय सततं सर्वांगं मम सर्वदा। ओम ह्रीं पातो महाकालः पातु वीरासने हृदि। ओम ह्रीं कालः शिरः पातु कंठदेशे तु भैरवः। गणराट पातु जिह्वायामष्टभिः शक्तिभिः सह दण्डपाणिर्गुहि मूले भैरवी संहितस्ततः। विश्वनाथः सदा पातु सर्वांगं मम सर्वदा। अन्नपूर्णा सदा पातु चांसो रक्षतु चंडिका। असितांग शिरः पातु ललाटं रुरु भैरवः। चंड भैरवः पातु वक्त्रं कंठं श्रीक्रोध भैरवः। उन्मत्त भैरवः पातु हृदय मम सर्वदा। नाभि देशे कपाली च लिंगे भीषण भैरवः। संघार भैरवः पातु मूलाधारं च सर्वदा। बाह्युर्गल में सदा पातु भैरवो मम केवलम। हंस बीजं पातु हृदि सोहम रक्षतु पादयो। प्राणापानो समानं चौदानं व्यानमेव च रक्षन्तु द्वारमूले तु दशदिक्षु समन्ततः। प्रणमः पातु सर्वांगं लज्जा बीजं महाभये। इति श्री ब्रह्म कवचम भैरवस्य प्रकीर्तितम्। इस प्रकार ही आपका कवच पूर्ण हुआ। इसको प्रतिदिन रात्रि में 11 बजे या 10 बजे के बाद कभी भी 11 बार अगर आप जाप करते हैं, 11 बार अगर आप कवच कर लेते हैं, तो भगवान भैरव की कृपा प्राप्ति धीरे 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 आना शुरू हो जाती है। अगर जीवन में गुरु ना हो तो अगर प्रतिदिन एक बार भी अगर कवच करते हैं तो जीवन में भगवान भैरव की कृपा से एक सदगुरु की प्राप्ति भी होती है। श्वान को, कुत्ते को या काले कुत्ते को, किसी कुत्ते को भी बीच बीच में भोग देते रहें मीठे का। छोटे बच्चों को जो भी मिले उनको जो भी आपकी क्षमता अनुसार हो उनको दान भोग इत्यादि देते रहें। जय भगवान श्री काल भैरव। आप सभी का कल्याण हो और सभी के कल्याण हेतु इस ऑडियो को शेयर करते रहें। मैं काल भैरव ध्यान संस्थान से श्री तारामणि भाई जी। मेरा नंबर 9919993555 है। आप कभी भी मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप करके संपर्क कर सकते हैं।
धन्यवाद। जय श्री काल भैरव।